सो गाइस जब आप अपनी गाड़ी की सर्विस कराते हैं जिसमें कि ऑयल चेंज और ऑयल फ़िल्टर ये सब चेंज कराते हैं, तो जब नया ऑयल डलता है गाड़ी में, तो आप ध्यान करिए कि जो गाड़ी में ऑयल डलता है वही डाल जैसे क्योंकि मेरी गाड़ी फ़ोर्ड में सिंथेटिक ऑयल डलता है, तो मैं अपनी गाड़ी में सिंथेटिक ऑयल ही डलवाता हूँ क्योंकि गाड़ी की इससे लाइफ़ बढ़ती है और इंजन काफ़ी ज़्यादा रिफ़ाइंड रहता है। ऐसे भी आप कोई भी ऑयल ना डलवाएँ, अपनी गाड़ी में मेंशन रहता है वही ऑयल डलवाएँ आप, तो गाड़ी की आपकी लाइफ़ भी बढ़ेगी और इंजन अच्छा-सा स्मूथ भी रहेगा। तो अच्छा लगे वीडियो लाइक करना और ऐसे अमेज़िंग वीडियो सब्सक्राइब कर लो चैनल को। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।